नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे बेसन मिल्क। सबसे पहले थोड़ा सा देसी घी लीजिए, उसमें थोड़ा सा बेसन भून लीजिए और उसमें आप 1 कप दूध, थोड़ा सा बारीक पिसा हुआ बादाम डाल दीजिए और अच्छे से पकाना शुरू कीजिए। और इसमें चुटकी भर इलायची पाउडर, तुलसी, हल्दी, सौंफ और काली मिर्च डाल दीजिए और 3 से 4 मिनट तक इसको लगातार पकाते रहिए। और मीठा करने के लिए इसमें थोड़ा सा गुड़ डाल दें और रोजाना पूरी सर्दियों आपको शाम को या ब्रेकफास्ट में इसको लेना शुरू करना है। आप देखेंगे कि कंजेशन, लंग्स इन्फेक्शन, कोल्ड, कफ इन सब को से दूर रहेंगे।